निकालेंगे ना। अच्छा मुंडी दिख रहा है। अच्छा करना बाबा। क्या वीडियो बनाना पड़ता है क्या आप लोगों को? हाँ साफ दिखा संतोष बोलू तू यहीं रह भैया। हाँ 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 भैया बुलाए ना भैया आओ ना। उसका फन दिख रहा निकलने दो। देखना बेटा पकड़ना। अरे रुको ना ये फंसा है ना ऊपर अंदर घुस जाएगा वो। चाहिए यार। उधर से हट जाओ ना भैया। हाँ उधर से हट जाओ भाई 5 मिनट। बड़ा जबरदस्त टेक्निक है भैया आपका भी। तेरा भी लेना भैया क्या? अरे बोलू का? हाँ भैया। तू क्या है क्या? हाँ कौन फोन करीस ना? वो भैया फोन करी थी, उस सामने में रही थे घर। सुनना बेटा नहीं मारते नहीं भैया।